तुम्हें पता है धरती पर एक जगह ऐसी है जहाँ खून उबल भी सकता है और जम भी सकता है। इस जगह का नाम है अंटार्कटिका। यहाँ सर्दियों में तापमान -80 डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है। इतनी ठंडी कि अगर तुम उबलता हुआ पानी हवा में फेंको तो वह जमकर बर्फ बन जाता है और जमीन पर गिरने से पहले ही सफेद धुंध बनकर उड़ जाता है। लेकिन सबसे हैरान कर देने वाली बात यह है, यहाँ कुछ जगहों पर बर्फ के नीचे ज्वालामुखी भी है जो धरती को अंदर से गर्म करके रखते हैं। मतलब एक ही जगह पर धरती का सबसे ठंडा और सबसे गर्म रहस्य छुपा हुआ है। अब सच सच बताओ, क्या तुमने पहले कभी सोचा था कि बर्फ के नीचे ज्वालामुखी भी हो सकता है? कमेंट में बताओ।